सुनकर आपको क्या लग रहा है? कबाड़ से भरा हुआ एक कमरा। ये सुनकर आपको आश्चर्य होगा कि ये कबाड़ फिल्मों में काम आता है, और वो भी म्यूजिक में। इसे फिल्मी दुनिया में फोली कहते हैं। सिनेमा की दुनिया में जो हम देखते हैं वो केवल आधी कहानी है। हर कदम, हर दरवाजे की आवाज, हर छोटी सी हलचल के पीछे एक छिपी हुई दुनिया है, फोली साउंड का संसार। आइए मिलते हैं फोली कलाकारों से, जो फिल्मों को वो आवाजें देते हैं जिन्हें हम महसूस करते हैं पर शायद ही कभी नोटिस करते हैं। तो हम लोग को जब प्रोजेक्ट मिलता है, हम लोग पहले फिल्म देख लेते हैं। उसके बाद डायरेक्टर के साथ डिस्कस कर लेते हैं स्टोरी लाइन और उनको साउंड की कैसे रिक्वायरमेंट है, फिल्म का जॉनर क्या है, जैसे हॉरर है या ड्रामा है, फैमिली फिल्म है। तो एक बार वो डिसाइड होने के बाद हम लोग फिर डबिंग कर लेते हैं, या अगर सिंग साउंड है तो उसका डायलॉग क्लीनिंग करते हैं। उसके बाद फिर बारी आती है एसएफएक्स और फोली की। फोली का नाम जैक फोली के नाम पर रखा गया है, जो हॉलीवुड के शुरुआती दौर के एक साउंड आर्टिस्ट थे। फोली साउंड में रोजमर्रा की आवाजें स्टूडियो में बनाई जाती हैं, ताकि फिल्म के दृश्य को और वास्तविक बनाया जा सके। फोली साउंड का जन्म 1920 के दशक में हुआ, जब पहली बार फिल्मों में साउंड का प्रयोग हुआ। उस समय की रिकॉर्डिंग तकनीक इतनी प्रभावशाली नहीं थी कि वह हर छोटी आवाज को कैप्चर कर सके। जैक फोली ने महसूस किया कि अगर स्टूडियो में ये आवाजें बनाई जाएं, तो फिल्म की वास्तविकता में 4 चांद लग सकते हैं। तो पहले एसएफएक्स में हम लोग जो भी बिगर साउंड्स है, जैसे कि डोर क्लोज है, या अगर घोड़े के फुटस्टेप्स है, या कोई क्रिएचर का साउंड करना है, तो वो सब हम लोग एसएफएक्स में डिसाइड कर लेते हैं, बैंक से एडजस्ट करते हैं, या डिपेंड करता है कि कभी हमको रिकॉर्ड करना है तो हम लोग रिकॉर्ड भी कर लेते हैं। तो अभी आपको मैं एक फुटस्टेप दिखाता हूँ कि जैसे आदमी बड़ा रहता है, थोड़ा हेवी रहता है, तो उसका कैसा फुटस्टेप करते हैं हम लोग प्लान, वो थोड़ा दिखा देते हैं। अभी जो मैंने साउंड दिया था वो रब वाला रहता है, मिट्टी वाला उसका था। अभी मैं वो थोड़ा जंगल वाला फील, मतलब ज़्यादा पत्ते रहते हैं वैसा वाला फील देता हूँ। तो यहाँ पे डिफरेंट सरफेसेस बनाए हुए हैं ये स्टूडियो में। तो जैसे आप देख सकते हो कि यहाँ पे मिट्टी का और पत्ते का मिक्स करके हमने मटेरियल रखा है। तो ऐसे टोटल यहाँ पे 1 2 3 4 5 6 पिट्स बनाए हुए हैं डिफरेंट। बेसिकली यहाँ पे हम लोग अगर कोई मिट्टी का या रोड का अगर साउंड देना है तो हम लोग यहाँ पे दे देते हैं। ये एक सैंड का बनाया हुआ है, जिसमें हम लोग बीच का या रिवर साइड का अगर देना है तो हम लोग इसमें दे सकते हैं। इसमें जंगल का वगैरह पत्ते या घास देना है तो हम लोग इसमें देते हैं। ये जो 3 टाइल्स आप देख रहे हो, इसमें एक कडप्पा का ये है मटेरियल, जिसमें हम लोग नमक या ग्रिट का साउंड वगैरह दे सकते हैं, या ग्रेवल का साउंड दे सकते हैं। ये पेवर ब्लॉक्स है। पेवर ब्लॉक्स में हम लोग कोई भी रफ साउंड या जो अपना फुटपाथ वगैरह रहता है, फुटपाथ का साउंड दे सकते हैं। और ये जो देख रहे हो आप, इसको कोटा लादी बोलते हैं। ये लादी पे हम लोग जो घर में जो बेयरफुट चलने के साउंड होते वो दे देते हैं। कोई भी प्लेन सरफेस जहाँ पे हमको मिट्टी नहीं चाहिए, वो जो सब फुटस्टेप रहते हैं हम लोग ये लादी पे देते हैं। इस शॉट को बिना फोली के देखते हैं। अब वही शॉट फोली के साथ देखते हैं, और आपको फोली की अहमियत का फर्क समझ में आ जाएगा। ये जो आप गड्ढा बना हुआ देख रहे हो, ये और ये वाला, ये बेसिकली 1.5 फुट डीप है। इसके अंदर पूरी मिट्टी भरी हुई है और एक
डांबर टार का जो मटेरियल आता है वो भी मिक्स किया हुआ है ताकि थोड़ा सा ग्रेवल का फील आ जाए। इसमें भी ये भी आप देख रहे हो, ये 2 पिट है। ये भी पिट में दोनों 1.5 फीट के डीप बने हुए हैं। इसमें हम लोग डिफरेंट डिफरेंट जो भी हमको मटेरियल चाहिए वो डाल के, अगर हमको खड़ी चाहिए तो खड़ी भी डाल के हम लोग इसमें जो रेलवे ट्रैक का वगैरह साउंड आता है वो भी हम लोग इसमें दे देते हैं। अभी मैं बताने जा रहा हूँ वो डोर का साउंड रहता है, मतलब गांव का जो डोर रहता है एकदम जुना पुराना रहता है, वो कैसे साउंड करते हैं हम लोग, तो थोड़ा आपको दिखा देता हूँ कैसे साउंड करते हैं। अभी हमने कनाडा का फिल्म का फॉली किया था, उसमें पूरा सरफेस जो था घर में वो वुडन का सरफेस था। कभी कभी फिल्में आती है हिमाचल प्रदेश वगैरह, उधर जो शूट होती है उसमें भी ज़्यादातर जो सरफेस रहता है वो वुडन का ही रहता है। उसका फुटस्टेप हम लोग कैसे देते हैं वो आपको अभी दिखाते हैं। अभी मैं देने जा रहा हूँ प्लेन सरफेस रहता है वो वाला फुटस्टेप देख के देता हूँ, आपको दिखा देता हूँ। अभी ये जो नारियल का करवंटी है उसको, उससे हम लोग घोड़े का साउंड कैसे देते हैं वो आपको दिखा देता हूँ। अभी मैं जो देने जा रहा हूँ वो घोड़े का हार्नेस, जैसा भी फुट स्टेप दिया वैसा उसका जो बॉडी में हार्नेस रहता है वो वाला देता हूँ। वॉर सीक्वेंस को थोड़ा सा ड्रामेटिक बनाने के लिए तलवार के साउंड के पहले हम लोग एक थोड़ा सा व्हिप का साउंड डालते हैं। वो कैसा करते हैं वो अभी आपको विकी करके दिखाएगा। ये जो अभी आपको दिखाने जा रहा हूँ वो डोर का साउंड से, जैसे फिल्म में जो डोर क्लोज या ओपन रहता है वो तो हमने एसएफएक्स में कर लिया, लेकिन जो एक्टर्स अंदर बाहर आने के बाद जो डोर का टैपिंग रहता है वो कैसे करते हैं वो आपको दिखाता हूँ। अभी जो है देख रहे हैं वो टायर ट्यूब है, उसमें हम लोग ने रेत भरा है उसमें, और उसके लिए उसका हम लोग फाइट सीक्वेंस के लिए ये यूज़ करते हैं। और टैप्स, बड़ा वाला टैप्स रहता है वो इसके लिए ये यूज़ होता है। अभी आपको मैं दिखाने जा रहा हूँ बड़े पंच कैसे रहते हैं और पकड़ने का साउंड कैसे रहता है बड़ा वाला, तो उसके लिए वो हम लोग उड़न पे इसको रख के थोड़ा ज़्यादा हेवी करने के लिए ये करते हैं, टैप देते हैं। कपड़ा डालने से थोड़ा एक ज़्यादा बॉडी आता है तो इसके लिए कपड़ा यूज़ करते हैं, और एक लेयर इधर और एक लेयर ऐसा देते हैं, वो दिखा देता आपको। फोली साउंड्स का एक मेन एलिमेंट है जिसको हम लोग क्लॉथ रसल बोलते हैं। वो कैसे करते हैं वो आपको दिखाता हूँ, जिससे कैरेक्टर डिसाइड होता है।
जैसे कोई वॉर सीक्वेंस है तो उसमें अगर तलवार का साउंड है, जो भी स्टैब्स है वो सब हम लोग फोली में करते हैं। फोली तैयार करना हमेशा आसान नहीं होता। आधुनिक साउंड तकनीक के साथ तालमेल बैठाना और नए वातावरण में भी वास्तविक ध्वनियाँ उत्पन्न करना चुनौतीपूर्ण होता है। लेकिन फोली आर्टिस्ट्स लगातार नवाचार करते रहते हैं और सिनेमा को जीवंत बनाते हैं।